अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है जहाँ भी रहेंगे खैरियत से रहेंगे। अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। ठीक है, तो बेसिकली आज जिस पे मैं वीडियो बना रहा हूँ वो है मेरे पास एक लीड घर की है। ठीक है, ये ख़राब हो गई थी। इसकी पहले जो तार थी ना वायर, वो ये वाली थी, तो ये थोड़ी सी जल्दी ख़राब हो गई थी। तो फिर मैंने अब सोचा है कि इसकी ये चेंज कर दूँ, और जो इसके पहले वाले प्लगइन्स थे ना वो भी ख़राब हो गए थे, तो वो मैं न्यू ले आया हूँ। एक ये है, एक ये है, ठीक है, तो एक ये है, ठीक है। तो इसको मैं अब सेट करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो इस वायर को अंदर ले आऊँगा, ठीक है। तो काफ़ी बड़ी वो लिया लीड तार, क्योंकि ये जस्ट आप ये तार यूज़ करके आप कोई बड़ी हैवी चीज़ नहीं चलाना। जस्ट चार्जर हो गया मोबाइल करने के लिए, और भी काफ़ी छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जो, ठीक है। तो इसका एक मेरे ख्याल से होल है, आई थिंक यहाँ से है, ठीक है। ये है इसका होल यहाँ से, ठीक है। फिर क्योंकि जब ये तार, इसको मैंने क्या दी, गांठ दे दी, और ठीक है बाकी जो तार ठीक है, पहले तो इसको खोल लूँ। मुझे बचपन में याद था, बचपन में कोई उस टाइम बहुत छोटा होता, कोई 6 साल, ये हरकतें ऐसी करता रहता था। तो उस टाइम मैंने किसी चीज़ की तार सेट करनी थी, ऐसे ना दरमियान में टूट गई थी ऐसे, ठीक है, 2 कट हो गई थी। तो जब मैं उसको सेट करने लगा, हालांकि जोड़नी तो अलग अलग तारें होती हैं ना, जैसे ये अगर ये ग्रीन है तो ग्रीन के साथ, अगर ब्लैक है तो ब्लैक के साथ, ठीक है। लेकिन मैं उस टाइम बच्चा था, मुझे इन चीज़ों का इतना पता नहीं था। तो फिर मैंने क्या किया, ऐसे दोनों को ये किया और ये किया, ऐसे दोनों को मिला तो दिया, जैसे मैंने स्विच लगाया, फायर, ठीक है, धमाका हुआ, और जो मेन तार थी वो भी जल गई और काफ़ी सारा नुकसान भी हुआ था। लेकिन उस टाइम मुझे कुछ नहीं हुआ था, मुझे करंट तो बहुत लगा था, लेकिन फिर बचा हो गए थे। लेकिन मुझे ना आउट पटांगे ऐसी बचपन से बहुत किया मैंने। तो ये इसको इसके अंदर डाल दूँ, कोई नहीं, इसको फिर ही कर देते हैं इंजेक्ट।
हमने घुसाना है इसमें, इसकी ऐसी की तैसी क्यों नहीं, इतना छोटी है क्या? अच्छा कोई नहीं, अब एक और जुगाड़ की तरह ट्राई अगेन करनी चाहिए ना। ये तो नहीं है हिम्मत हार के बैठ जाए। तो ये हो गया, ये तो इजी से चले जाएगी, ये बनाई मैंने छोटी सी। अच्छा पहले एक को सेट कर लें, नहीं तो फिर भाग जाएंगे। ये हो गया, अब दूसरी की बारी है। ये बन गई ओके की रिपोर्ट। अब इसको तो सेट करना है ना फिर दोबारा से। ये हो गई, और ये तार भी तंग आ रही है, लेकिन क्या कहते हैं बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, इसको सेट तो यहीं होना है। तो ये नीचे गिर गया तो चल, मैं इसको क्या कर रहा हूँ, लगा लो, पहुँच जाएगी काफ़ी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सेट हो गई है। अब मैं आपके सामने ही लगा रहा हूँ। एक चार्जर है मेरे मोबाइल का, ठीक है। तो चार्जर की पिन इधर लगी हुई है, ठीक है। ये इसके क्या करेगा, टू करेगा, ठीक है। ये हो गया। अब दूसरी की बारी, इसको चेक करना है, ये ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में, न्यू अंदाज में। थैंक यू सो मच फॉर लाइकिंग एंड वाचिंग माय वीडियो। जज़ाकल्लाह खैर।